नमस्कार दोस्तों, A to Z रिपेयरिंग हब में आपका स्वागत है। देखिए दोस्तों, मेरे हाथ में ये ब्लूटूथ स्पीकर है। इसका ऊपर का हिस्सा निकला हुआ है और इसके स्क्रू 3 निकाले हैं मैंने, लेकिन एक पूरा जंग लगा हुआ है, वो खुल नहीं रहा है। वो क्या करेंगे, हम इसे सोल्डर गन से थोड़ा गर्म करके स्क्रू को निकालेंगे। इसका चार्जिंग जैक दोस्तों उखड़ गया है। हम इसका चार्जिंग जैक बिठाने वाले हैं। जितने भी ब्लूटूथ स्पीकर है दोस्तों, सब में ये दिक्कत आती ही रहती है, उनका चार्जिंग जैक उखड़ता ही रहता है। ये देखिए दोस्तों, उसका चार्जिंग जैक उखड़ चुका है पूरी तरह से। हम एक कनेक्टर यहाँ से निकालने वाले हैं, इसे मार्किंग कर रहे हैं दोस्तों। मार्किंग करने से क्या होगा कि जो कनेक्टर उसी जगह है उसी जगह बैठेगा, दूसरी जगह नहीं लगेगा वो। नहीं तो गलती से इधर का उधर, उधर का इधर हो सकता है, इसलिए हम मार्किंग कर रहे हैं दोस्तों। मार्किंग करने के बाद दोस्तों मैंने ये कनेक्टर बाहर खींच के रिमूव करना है। यह एक स्क्रू है दोस्तों, वो स्क्रू खोल लेता हूँ तो इसका बोर्ड निकल जाएगा। स्क्रू खोलने के बाद दोस्तों अब ये बोर्ड निकल जाएगा। बोर्ड निकल चुका है दोस्तों। देखिए दोस्तों, उसका चार्जिंग जगह अंदर टूट के गिरा हुआ है। हम इसे नया चार्जिंग जैक बिठाएंगे दोस्तों। सबसे पहले यहाँ पेस्ट लगा के थोड़ा सोल्डर क्लीन कर लेते हैं उसका। इस पे मैंने सोल्डरिंग पेस्ट लगाया हुआ है। और सोल्डर गन से हम इसका सोल्डरिंग पॉइंट क्लीन कर लेते हैं। इसका छेद भी दोस्तों 2 रहते हैं यहाँ, जहाँ कनेक्टर बैठता है। ये नया जैक लिया है मैंने दोस्तों, इसके भी पॉइंट में सोल्डर कर लेता हूँ। पॉइंट सोल्डर करने से वहाँ बैठने को आसानी हो जाता है दोस्तों, आसानी से फिटिंग हो जाता है। दोस्तों वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए। उसके लेग भी दोस्तों मैं सोल्डर कर लेता हूँ, ताकि वो सोल्डर फिक्स हो जाए उसे। अब दोस्तों हम बोर्ड पे इसे लगाएंगे और अच्छे से सोल्डर करेंगे। इसके लेग वो दोनों होल में बिठाना ही है दोस्तों, और उसके बाद इसे सिंपली सोल्डर करना है।
सोल्डरिंग का भी एक स्किल रहता है दोस्तों, प्रैक्टिस करने से आप सीख जाओगे दोस्तों। इसे मैं अच्छे से सोल्डर कर लेता हूँ। चारों लेग में उसके सोल्डर कर रहा हूँ दोस्तों, ताकि वो फिट बैठे। ज़्यादा प्रेशर की वजह से ये उखड़ जाता है दोस्तों, ज़्यादा सपोर्ट नहीं रहता है इसे पीसीबी का। बार बार चार्जर लगा के निकाल के ये ख़राब होता है दोस्तों। चारों लेग सोल्डर हो चुके हैं दोस्तों। अब हम उसे बैक साइड से भी सोल्डर करेंगे, जहाँ से उसके लेग अंदर आए हैं वहाँ से भी हम उसे सोल्डर करेंगे, ताकि ज़्यादा मजबूत हो जाए। दोस्तों मैंने इसके दोनों लेग सोल्डर कर लिए बैक साइड से, ताकि इसे ज़्यादा मजबूती मिले। अब हम इस चार्जिंग जैक के आगे वाले पॉइंट सोल्डर करने वाले हैं, इसलिए हम इसे थोड़ा सा पेस्ट लगाएंगे और सोल्डर गन की मदद से आगे वाले पॉइंट भी सोल्डर करेंगे। यहाँ सोल्डर करते टाइम दोस्तों ज़्यादा सोल्डर तार नहीं लेना है। जो पहले हमने लगाया है वही यूज़ करना है, फिर से सोल्डर तार नहीं लेना है, नहीं तो दोनों पॉइंट शॉर्ट हो जाएंगे दोस्तों। अब हम चेक करेंगे दोस्तों चार्जर लगा के। ये देखिए रेड लाइट जल रहा है दोस्तों, ताकि चार्जिंग हो रहा है। देखिए दोस्तों हमने मार्किंग किया हुआ था, इसी वजह से अब हमें पता चल रहा है कि कौन सा कनेक्टर कहाँ बिठाना है। मार्किंग करना बहुत ज़रूरी है दोस्तों, कभी कभी हम भूल जाते हैं कि कौन सा कनेक्टर कहाँ का था। वैसे वहाँ लिखा रहता है बैटरी पॉइंट, स्पीकर पॉइंट। अब हमने तीनों कनेक्टर लगा दिए हैं दोस्तों। अब हम इसे फिट करने वाले हैं। दोस्तों ऐसे ही रिपेयरिंग के बहुत सारे वीडियो मैं लाते रहता हूँ, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपको अलग अलग वीडियो मिल जाएंगे। वॉचेस के भी वीडियो मैं लाते रहता हूँ, प्रिंटर रिपेयरिंग के वीडियो लाते रहता हूँ, मोबाइल रिपेयरिंग के भी वीडियो रहते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए दोस्तों। अब मैंने इसे फिट कर लिया है।
इसके ऊपर के बटन्स निकल गए, फिर भी ये चल रहा है। अब फिर से एक बार हम चार्जर लगा के चेक करेंगे, और रेड लाइट आ रहा है तो चार्जिंग हो रहा है। इसी तरह से आप चार्जिंग जैक टूटा हुआ रिपेयर कर सकते हैं।